अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हायर की जानिब से मोहम्मद कासिम आज आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम आज आपको गाइड करेंगे कि कैसे हम अपनी रेफ्रिजरेटर के अंदर अगर किसी किस्म के डोर के अंदर से आप जब इसको क्लोज करते हैं तो आवाज़ फील हो रही है टक करके, कैसे हम इसको फिनिश कर सकते हैं। व्यूअर्स, आपने देखा होगा कि जैसे ही आप डोर को ओपन करते हैं इसके नीचे एक प्लास्टिक का हिंज जो है, प्लास्टिक डोर स्टॉपर वो मौजूद है और साथ ही वो हिंज के अंदर जाके प्रॉपर फिक्स होता है। तो व्यूअर्स, हमने अपने घर के अंदर मौजूद किसी भी किस्म का ऑयल, मशीन ऑयल हो या फिर हमने जो किसी किस्म का लुब्रिकेंट लाइक वैसलीन को थोड़ा सा अपने इस हिंज के अंदर अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद जैसे ही हम इसको अपने हिंज के जरिए डोर को बंद करेंगे तो जो हमारी नॉइस किसी किस्म की टक करके और नॉइस आ रही है तो वो सारी की सारी नॉइस ख़त्म हो जाएगी और हमारे दोनों रेफ्रिजरेटर के डोर के अंदर ये मसला हल हो जाएगा। थैंक यू।